तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लाफिंग साउंड इफेक्ट यानी कि हंसने वाला साउंड इफेक्ट को नो कॉपीराइट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसे अपने वीडियो में कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों आज मैं आपको टॉप 10 लाफिंग साउंड इफेक्ट को बताने वाला हूं, जो कि दोस्तों काफी पॉपुलर साउंड इफेक्ट है और ये सारे के सारे नो कॉपीराइट है। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट को सुना देता हूँ, तो आप इसे ध्यान से सुनिए और आप अपना साउंड इफेक्ट को इसमें से पसंद भी कीजिएगा। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसे कैसे डाउनलोड करना है। तो चलिए मैं साउंड इफेक्ट को प्ले करता हूँ, आप सुनते रहिए। No, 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 no. तो आई होप कि दोस्तों आपने ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट सुन लिए होंगे। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इसे कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों इसके लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिसका नाम है दोस्तों नाइगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। आप देख सकते हैं। तो आप सबसे पहले दोस्तों इस नाइगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद चलिए दोस्तों हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें ये सारा दिखाई दे रहा है, ये सब साउंड इफेक्ट है और इसमें ये सारे के सारे नो कॉपीराइट है, यानी कि कॉपीराइट फ्री है। आप इसको अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं और दोस्तों आप इसको यहाँ से सुन भी सकते हैं कुछ इस तरह से प्ले पर क्लिक करके। आप देख सकते हैं कि दोस्तों ये किस तरह के साउंड इफेक्ट है। चलिए मैं आपको अब लाफिंग साउंड इफेक्ट को सुनाता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर सिर्फ लाफिंग साउंड ही नहीं, यहाँ पर बहुत तरह के साउंड इफेक्ट दिया गया है, आप सबको प्ले करके सुन सकते हैं। तो अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसे कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों आपको जिसको भी डाउनलोड करना है आप उसको प्ले करके यहाँ से सुन सकते हैं कुछ इस तरह से प्ले पर क्लिक करके। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है। तो अगर इसे हमको डाउनलोड करना है तो हम क्या करेंगे, सिंपली से डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों ये हमारे मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसे अपने वीडियो में कैसे लगाना है। तो दोस्तों इसके लिए हम अपने वीडियो एडिटर InShot एप्लीकेशन में जाएंगे। तो आप काइनमास्टर या InShot या कोई भी वीडियो एडिटर ऐप से कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं InShot में। तो दोस्तों हम आ गए हैं InShot में। तो हम क्या करेंगे, वीडियो पर क्लिक करेंगे, यहाँ से अब प्लस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर न्यू पर। और यहाँ से दोस्तों हमको जिस भी वीडियो में साउंड इफेक्ट को यूज करना है उस वीडियो को हम यहाँ से ले लेंगे। तो चलिए मैं एक वीडियो को लेता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ से वीडियो को अपने ले चुका हूँ। अब मान लेते हैं कि दोस्तों मुझे इस वीडियो में यहाँ पर एक साउंड इफेक्ट को यूज करना है यहाँ पर। तो आपको जहाँ पर भी साउंड इफेक्ट को यूज करना होगा आप वहाँ पर इस तरह से ले जा सकते हैं। मैं यहाँ पर यूज करना चाहता हूँ साउंड इफेक्ट को। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरह से स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से म्यूजिक में जाएंगे। अब फिर से म्यूजिक प्लस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ से हम अपने उस साउंड इफेक्ट को ले लेंगे जिसको हमने डाउनलोड किया है। तो चलिए मैं इस वाले को लेता हूँ, आप देख सकते हैं। तो मान लीजिए दोस्तों मुझे यहाँ पर यूज करना है तो कुछ इस तरह से हम लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। यानी कि दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हैं। तो आई होप कि दोस्तों आप अच्छी तरह से समझ चुके होंगे कि आपको कैसे ये लाफिंग साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है और इसे वीडियो में कैसे आपको लगाना है। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और साथ में चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।